दोस्तों ये लड़का YouTube पर एक वीडियो देखता है जिसमें दिखाता है कि जब एक बोतल में कागज को जलाकर डाल के उसके ऊपर एक उबाला हुआ अंडा को रखता है तो वो अंडा अंदर चला जाता है। तो ये लड़का इस एक्सपेरिमेंट को करने के लिए सारा सामान को ले लेता है और सेटअप करने लगता है। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है, क्या सच में ये ट्रिक काम करेगा या नहीं, पहले ही कमेंट में बता देना। वीडियो में आगे देखने से पहले है लक्ष्मी माता जो भी मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करे, आप उनके घर में कभी धन की कमी मत होने देना और हमेशा आपकी कृपा बनाए रखना। दोस्तों फाइनली जब ये लड़का जला हुआ कागज को बोतल में डालकर उसके ऊपर अंडा रखता है, ये अंडा तो सच में उसके अंदर चला गया। वैसे दोस्तों आप कौन सी कंपनी का फोन यूज करते हो, कमेंट में जरूर बताना।